हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मैथ इज इजी। आज हम सीखने वाले हैं नेचर ऑफ रूट्स ऑफ अ क्वाड्रेटिक इक्वेशन, यानी द्विघात समीकरण के मूलों की प्रकृति कैसी होती है। तो सबसे पहले उसे हमें फाइंड आउट करने के लिए, चेक करने के लिए एक हमने मानक समीकरण लिया हुआ है द्विघात समीकरण का, ए एक्स स्क्वायर प्लस बी एक्स प्लस सी इक्वल टू 0। अब इसमें हमें क्या करना होता है, सबसे पहले हम डिस्क्रिमिनेंट निकालते हैं। डिस्क्रिमिनेंट डी इक्वल टू होता है बी स्क्वायर माइनस 4ac। अब हमें क्या करना होता है, इसकी तीन तरीके की वैल्यू आ सकती है। या तो डी 0 से बड़ा हो सकता है, या 0 के बराबर हो सकता है, या 0 के छोटा हो सकता है। इस पे ही हमारे जो क्वाड्रेटिक इक्वेशन का रूट होता है उसके नेचर डिपेंड करता है। तो चलिए देखते हैं। पहले नेचर में क्या होता है, अगर डी बी स्क्वायर माइनस 4ac ग्रेटर देन 0 है तो नेचर ऑफ रूट्स जो होंगे रियल होंगे, अनइक्वल होंगे, यानी कि वास्तविक होंगे और असमान होंगे। अब आइए दूसरी कंडीशन क्या है। इफ़ डी इक्वल टू 0 यानी डिस्क्रिमिनेंट, विविक्तकर जिसे कहते हैं, इसकी वैल्यू अगर 0 है तो हमारे जो रूट्स होते हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन के वो रियल एंड इक्वल रूट होते हैं, यानी कि वास्तविक होंगे और समान होंगे। अब आइए तीसरा देखते हैं। इफ़ डिस्क्रिमिनेंट डी लेस देन 0 यानी विविक्तकर की वैल्यू अगर 0 से छोटी होगी, 0 से छोटा का मतलब निगेटिव में होगी, तो जो नेचर ऑफ रूट्स होते हैं वो इमेजिनरी रूट्स होते हैं। अब आइए हम बारी बारी से स्टेप बाय स्टेप एक एक एग्जाम्पल लेकर के तीनों कंडीशन को सीखते हैं। तो सबसे पहले हमने कंडीशन फर्स्ट लिया हुआ है, इफ़ एक्स स्क्वायर माइनस 5x प्लस 6 इक्वल टू 0 फाइंड द नेचर ऑफ रूट्स। तो इसके लिए सबसे पहले हमने विविक्तकर लिया हुआ है बी स्क्वायर माइनस 4ac इक्वल टू, बी की वैल्यू यहाँ पे क्या है 5 है, तो 5 का स्क्वायर 25 माइनस 4, ए की वैल्यू क्या है यहाँ पे 1 है, सी की वैल्यू 6 है, तो 4 इंटू 1 इंटू 6 इक्वल टू क्या हो जाएगा 25 माइनस 24 जाएगा 1 हो जाएगा, यानी डी की वैल्यू 0 से बड़ा है। अब आइए रूट निकालते हैं इसका। जैसा कि पिछले वीडियो में भी हमने इसका रूट निकाला था, तो इसका रूट देखिए कैसे निकालते हैं। एक्स स्क्वायर माइनस 3x माइनस 2x प्लस 6 इक्वल टू 0। अब यहाँ पे यक्स देखिए दोनों जगह कॉमन है, कॉमन कर लिया हमने, यक्स माइनस 3 हो गया, माइनस यहाँ से 2 कॉमन कर लिया, 2 कॉमन हो जाएगा, यक्स एक जगह पे है। तो इस तरीके से x माइनस 3 एक्स माइनस 2 इक्वल टू 0, और x की वैल्यू क्या हो जाएगी 3 हो जाएगी, 2 हो जाएगी। आप देखिए ये दोनों वैल्यू वास्तविक हैं और असमान हैं। तो इस तरीके से हमारा पहली कंडीशन प्रूव हो गई। अब आइए दूसरी कंडीशन के लिए हमने दूसरा एक एग्जाम्पल लिया हुआ है। इफ़ 3x स्क्वायर माइनस 6 प्लस 3 इक्वल टू 0 फाइंड द नेचर ऑफ रूट ऑफ इक्वेशन। तो सबसे पहले हमने इसका डिस्क्रिमिनेंट विविक्तकर बी स्क्वायर माइनस 4ac इक्वल टू, अब यहाँ पे देखिए b की वैल्यू 6 है, तो 6 का स्क्वायर 36 हो गया, माइनस 4 इंटू 4ac, a की वैल्यू 3 है, c की वैल्यू 3 है, तो 4 इंटू 3 इक्वल टू 0। देखिए 36, 4 3 12 3 36, 0 हो गया। अब आइए रूट निकालते हैं इसका। तो रूट निकालने के लिए क्या करते हैं हम कि सबसे पहले a और c का हम मल्टीप्लाई करते हैं, तो 3 तरीके 9 हो गया। अब ये जो b की वैल्यू है उसको ऐसा फैक्टर बनाते हैं कि दोनों को जोड़ने या घटाने पे ये b की वैल्यू आ जाए। तो 3 तरीके 9 है, तो 3 प्लस 3 6 हो जाएगा। ठीक, अब इस तरीके से हम इसको सेपरेट कर लेंगे। 3x स्क्वायर माइनस 3x प्लस 3 इक्वल टू 0। अब यहाँ से 3x कॉमन कर लेंगे, x माइनस 1 माइनस यहाँ से 3 कॉमन कर लेंगे, x माइनस 1 3x माइनस 1 इक्वल टू 0। अब आइए देख सकते हैं आप x के इक्वल टू 1 1, यानी कि दो मान इसके आ गए x के, और ये दोनों रियल हैं और समान हैं। तो इस तरीके से हमारा दूसरी कंडीशन भी प्रूव हो गई। अब तीसरी कंडीशन के लिए हमने एक एग्जाम्पल लिया हुआ है, एक्स स्क्वायर माइनस 6x प्लस 13 इक्वल टू 0। तो सबसे पहले हम बी स्क्वायर माइनस 4ac डिस्क्रिमिनेंट फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ पे b की वैल्यू है 6, a की वैल्यू 1, c की वैल्यू है 13, तो माइनस 6 स्क्वायर माइनस 4 इंटू 1 इंटू 13 इक्वल टू 36 माइनस 52
इक्वल टू -16 लेस देन 0 है, यानी कोई भी नंबर जो होता है नेगेटिव में होता है वो 0 से छोटा होता है। अब आइए इसका रूट निकालते हैं। तो रूट निकालने के लिए x² - 6x + 13 इक्वल टू 0। अब आइए देखते हैं ए और सी का जो मल्टीप्लाई है 13 है, यानी ये प्राइम नंबर है, तो इसका फैक्टर तो होगा नहीं। तो इसके लिए फिर क्या करेंगे, हम श्रीधराचार्य मेथड से इसका रूट निकालेंगे। श्रीधराचार्य मेथड से x इक्वल टू -b + √b² - 4ac/2a इक्वल टू -b की वैल्यू -6 + -√b² - 4ac और /2a कर दिया हमने। अब यहाँ पे देखिए ये 16 है, यानी कि 4 का स्क्वायर है, तो हम इसे बाहर ले लेंगे और √-1 इसकी वैल्यू जो होती है आई होती है, इमेजिनरी वैल्यू इसे बोलते हैं। अब यहाँ पे देखिए 2 कॉमन कर लेंगे हम, 2 से 2 कट कर लेंगे तो यहाँ पे 3 ± 2i हो जाएगा। यानी आप देख सकते हैं दो रूट मिल रहे हैं, 3 + 2i और 3 - 2i। ये दोनों रूट इमेजिनरी हैं, यानी कि काल्पनिक हैं। इस तरीके से हमने आपको तीनों कंडीशन बताई और हम उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद है तो लाइक कर दीजिएगा, एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। थैंक यू सो मच।